दोस्तों वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ही शानदार 14900 के प्रोसेसर के साथ एक पीसी बिल्ड हो रही है, जो कि आप सामने देख पा रहे होंगे। पीसी बिल्ड हो चुकी है और वायरिंग का काम चल रहा है। पीसी जो बिल्ड हो रहा है, ये भाई साहब बगल में खड़े हुए। सर ये पीसी कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा पीसी संतुष्ट हैं आप? जी। चलिए अभी काम होगा और मैनुअल बायो सेटिंग करके इस मशीन की स्पीड वगैरह निकालेंगे। और पीसी जो बिल्ड हो रही है, कंप्लीट वायरिंग के स्पेशलिस्ट हमारे रितेश सर लगे हैं अपने काम में। उनको वीडियो से कोई मतलब नहीं रहता है, वीडियो जाए भाड़ में, काम पहले एक नंबर पे। तो इसकी कंप्लीट वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगी। अगर आप भी वीडियो एडिटिंग के लिए बेहतरीन पीसी बिल्ड करवाना चाहते हैं और वीडियो एडिटिंग का पीसी बिल्ड करवा करके वीडियो एडिटिंग का काम सीखना चाहते हैं, तो नंबर आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा, व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा।